इस तरीके से धनिया आप भी गमलों में उगा सकते हैं या फिर छोटे छोटे पॉट में तैयार कर सकते हैं। ये करना बड़ा ही आसान है और ये देखिए काफ़ी अच्छे से आप इसको घर पर भी ग्रो कर सकते हैं या फिर किसी भी बीजों को लगा सकते हैं। इस प्रकार की पॉली ट्रे रहती है, इस ट्रे में आप बीजों को लगा दीजिए और लगाने के बाद में आप ऊपर से इसको कवर कर दीजिए। ये ट्रे भी मार्केट के अंदर मिलती है। जब इसमें काफ़ी अच्छे से रूट्स आने लगे तो फिर आप इसके लिए किसी भी नेक्स्ट अगले वाले पॉट में ट्रांसप्लांट कर दीजिए या फिर ज़मीन में ट्रांसप्लांट कर दीजिए। तो ये लगभग आपका 20 से 25 दिन का जो वर्क है वह बहुत पहले हो जाएगा, तो आपको ग्रोथ काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। और इस टाइप के पॉली ट्रे खरीदने के लिए ऑनलाइन